3D मूवी का नाम तो आप लोगों ने सुना ही होगा और देखी भी होगी 3D मूवी अपने नज़दीकी सिनेमा हॉल पे जाके। मगर दोस्तों, क्या आपने कभी 3D म्यूज़िक सुना है? अगर सुना भी है, तो क्या कभी आपने सोचा है कि उस 3D म्यूज़िक को मैं अपनी रिंगटोन बना सकूं? तो अगर नहीं सुना और आप चाहते हो कि उसे कैसे यूज़ करें, 3D रिंगटोन कैसे बनाएं या फिर 3D म्यूज़िक का यूज़ कैसे करें, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है। ये वीडियो 2 से 3 मिनट की है, प्लीज़ इसे पूरा देखना। और अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हो, तो इस रेड बटन को दबा के सब्सक्राइब कर लेना और साथ में जो एक घंटी का निशान है, इसे दबा के ऑन कर लेना, ताकि आपको हर हमारी नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे सबसे पहले। तो दोस्तों, चलो शुरू करते हैं। सिंपली आपको करना कुछ नहीं, सिंपली आपको जाना है प्ले स्टोर पे। प्ले स्टोर पे जैसे ही आप जाओगे, आपको एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है जिसका नाम है 3D साउंड एंड रिंगटोन, यानी कि 3D साउंड्स रिंगटोन है। आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, इसकी रेटिंग भी काफ़ी अच्छी है और देख सकते हैं इसके रिव्यू भी लोगों ने बहुत ही अच्छे दिए। तो सिंपली मैंने इसको डाउनलोड कर लिया है, आपका टाइम ज़्यादा वेस्ट ना हो इसलिए। सिंपली हम इसको यहाँ से ओपन करेंगे। जैसे ही दोस्तों हम इसको ओपन करते हैं, आपके सामने ऐसा इंटरफेस बन के आएगा। आप देख सकते हो 3D साउंड वगैरह लिखा हुआ है। तो सिंपली जैसे ये हो जाता है, तो सिंपली आपको क्या है, यहाँ पे बहुत सारे सॉन्ग आपको मिल जाएंगे। इसमें से अगर आप किसी भी सॉन्ग को सुनना चाहते हो, तो यहाँ पे सिंपली आप देख सकते हो, यहाँ पे प्ले का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पे प्ले करोगे तो आप 3D सॉन्ग सुन सकते हो। यहाँ पे बहुत सारे सॉन्ग आपको मिल जाएंगे, साथ में यहाँ पे बहुत सारे रिंगटोन भी आपको मिल जाएगी। अगर आपको किसी को रिंगटोन बनाना, तो यहाँ पे आप 3 लाइन देख सकते हो। आपको 3 लाइन पे जैसे क्लिक करोगे, तो सिंपली यहाँ पे आपको देख सकते हो, यहाँ पे रिंगटोन बनाने का आपको आ जाएगा। यहाँ पे रिंगटोन बना सकते हो। यहाँ पे किसी को शेयर करना हो तो यहाँ पे शेयर कर सकते हो। यहाँ पे अगर आपको सेव करना किसी रिंगटोन को अपने नाम से, तो यहाँ पे कर सकते हो और यहाँ से सॉन्ग को वगैरह को भी आप सुन सकते हो। तो दोस्तों, बहुत ही ईजी है यहाँ पे 3D रिंगटोन को सुनना या 3D म्यूजिक को सुनना, बहुत ही पॉपुलर है। यहाँ पे आपको फेवरेट ऐड कर सकते हो आप, कि इनमें से अगर आपको कोई पसंद आता है सॉन्ग, तो यहाँ पे आप फेवरेट में उसको ऐड कर सकते हो। तो दोस्तों, मैं यहाँ पे आपको चला के नहीं दिखा सकता, क्योंकि कॉपीराइट वगैरह का दिक्कत हो सकती है, क्योंकि सॉन्ग अगर किसी और का सुना है। तो मैं सिंपल आपकी नॉलेज के लिए बताया, तो बहुत ही अच्छी ये ऐप है। और यहाँ पे आपको 3D सारे बहुत सारे सॉन्ग मिल जाएंगे और रिंगटोन यहाँ पे मिल जाएगी, जिसको आसानी से आप यूज़ कर सकते हो। मगर दोस्तों, एक बात का ध्यान रखें, जब भी आप इसको सुनो, तो प्लीज़ यहाँ पे क्या कहते हैं, आप ईयरफोन का उपयोग जरूर करो, क्योंकि ईयरफोन का उपयोग नहीं करोगे तो आपको उतना मज़ा नहीं आएगा इस ऐप को चलाने में। और आप एक बार ईयरफोन लगा के कान पे वॉल्यूम फुल करके इसको सुनना, और सच कहता हूँ, आपको ऐसा फील होगा जैसे कि आप इस दुनिया में ही नहीं हो, और आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर पसंद आई वीडियो, तो इस ऐप को जरूर डाउनलोड करना, 3D साउंड रिंगटोन को दोस्तों, और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक भी शेयर करना, ताकि सभी को ये इस ऐप के बारे में इंफॉर्मेशन मिल सके और बहुत से लोग इसका उपयोग कर सके जो 3D लवर है। तो दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर करना, और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके जरूर जाना, और साथ में नोटिफिकेशन बेल जरूर दबाना, ताकि आपको हमारी ऐसी नई नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे सबसे पहले। और दोस्तों, आप हम मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो, जैसे कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा मेरी ID sanjeev.rawa21। तो नमस्कार दोस्तों, कल मिलते हैं नई वीडियो के साथ। आपका दिन शुभ हो।